श्री अकाल दोस्तों, मैं तुहाडी अपनी हरप्रीत मान। दोस्तों अज आपां गल करांगे पंजाबियां दा मान अते नौजवानां दे दिलां दी धड़कन बब्बू मान जी बारे अते उन्हां दी नवीं आ रही फिल्म बंजारा दा ट्रक ड्राइवर बारे, जो कि 7 दसंबर नूं रिलीज होण जा रही है। किसी जमीन पिछे सी सुखाला जट नूं ड्राइवरी दा शौक सीगा वाला। एक ही तरीका होया ब्रेक मारन दा, ना देसी ना गोरी, एक चोरी उतो सी ना जोरी। पहले अटराला 36 टायरा। बंजारा दा ट्रक ड्राइवर मूवी दा ट्रेलर आउंदा ही मान फैंस दी जिहड़ी लंबे समय दी उड़ीक सी लगभग खत्म हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, जिवें तुहानूं सब नूं पता ही है कि बब्बू मान ने बीते 30 अक्तूबर अपनी नवीं आ रही फिल्म बंजारा दा ट्रक ड्राइवर दा जिहड़ा ट्रेलर है ओह जारी कर दिता है। इस फिल्म की कहानी की गल की जाए तो बब्बू मान इस विच 3 ਵੱਖ-ਵੱਖ किरदार निभा रहे हैं। ते सब तो रोचक गल यह है कि तीनों रोल्स दे विच जिहड़े साडे मान साहब है वो एक ट्रक ड्राइवर बने हुए हैं ते फिल्म दी जिहड़ी पूरी कहानी आ एक लव स्टोरी नूं टच करदी है। फिल्म विचले सारे ही गाने बब्बू मान वल्लों खुद लिखे ते गाए गए हैं अते उन्हां दा म्यूजिक भी बब्बू मान वल्लों खुद ही तैयार किया गया है। बंजारा मूवी एक वखरे ही कॉन्सैप्ट नूं लैके बनाई गई है, जिस नूं लैके मान फैंस दे विच काफी उत्साह देखण नूं मिलिया है। बंजारा दा ट्रेलर देखदे लगदा है कि यह मूवी है जिहड़ी ओह पंजाबी सिनेमा दे पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़न विच कामयाब साबित होवेगी। मूवी दे ट्रेलर आउण दी उड़ीक तां मान फैंस दी खत्म हो गई सी, बट हुण मूवी दे रिलीज होण दी डेट यानी कि 7 दसंबर वाले दिन दी सारे ही मान फैंस नूं बड़ी ही बेसब्री दे नाल उड़ीक रहेगी। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਈ ਨੇ ਟਰਾਲੇ ਦਾ ਖੂਬ ਟ੍ਰੈਂਡ ਦਿਖਾਇਆ, ਨਿਊ ਟਰਾਲਾ ਦਿਖਾਇਆ, ਕੋਈ ਇਹ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਲਾ ਜੋ ਟਰਾਲਾ ਉਹ ਚਲਾਇਆ, ਬਹੁਤ ਘੈਂਟ ਲੱਗਿਆ। ਮੈਂ ਸੋਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ 7 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਹਮਾ ਕੇ ਫਿਲਮ ਦੇਖਣ ਜਾਣਾ। ਲਓ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮਾਨ ਫੈਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਿਆ। ਲਓ ਜੀ ਬਾਈ, ट्रेलर वधिया बाई फिल्म का। बाकी भी मैं 3-4 बार देख चुकिया, हुण भी चल रहा मेरे फोन ते। आ देखो बस वही वधिया ट्रेलर फिल्म वध तो वध जरूर देखने जाए। ठीक है बाई, सत श्री अकाल। सत श्री अकाल जी सारे बब्बू मान फैंस नूं। जिवें कि तुहानूं पता ही है बब्बू मान बाई जी बहुत ही वधिया वधिया फिल्मां लैके आउंदे ने ते इस बार भी उन्हां दी बंजारा मूवी आ रही आ। साडा फर्ज बनदा है उन्हां दे असीं फैन कि असीं वध तों वध उन्हां दी मूवी नूं शेयर करिए ते वध तों वध उन्हां नूं प्यार दईए। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਚਿਰਾਂ ਤੋਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨਵੇਂ ਸਿੰਗਰ ਕੁਝ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਪਰ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਉਮੀਦ ਆ ਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਫਿਲਮਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇਖ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਦਾ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਨੰਦ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਬੈਸਟ ਆਫ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ। मान साहब जिंदाबाद, मान साहब जिंदाबाद, मान साहब जिंदाबाद। सत श्री अकाल मान साहब जी, बेस्ट ऑफ लक। किसी जमीन पिछे सी सुखाला जट नूं ड्राइवरी दा शौक सीगा वाला। एक ही तरीका होया ब्रेक मारन दा, ना देसी ना गोरी, एक चोरी उतो सी ना जोरी। पहले अटराला 36 टायरा नी सड़कां ते नाग वांगू मेलदा।